হোটেল কর্তৃপক্ষের বিরুদ্ধে একাধিক গাফিলতি একাধিক অনিয়মের খবর সামনে আসছে তিন বছর আগে শেষবার এনওসি নেওয়া হয়েছিল কিন্তু বছর ধরে কি করে উইদাউট তিন এনওসি এই হোটেল চলছিল তা নিয়ে প্রশ্ন তার থেকেও বড় প্রশ্ন হচ্ছে যে চোদ্দ জনের যে প্রাণ চলে গেল তার দায় নেবে কে যারা মারা গেছেন চোদ্দ জনের মৃত্যু হয়েছে কিন্তু যারা কোনো ক্রমে প্রাণে বেঁচে ফিরতে পেরেছেন তারা তাদের ভয়ঙ্কর অভিজ্ঞতার কথা শেয়ার করেছেন আমাদের সঙ্গে রয়েছে আমাদের প্রতিনিধি পার্থ প্রতীক ঘোষ পার্থ

खिड़की से निकले बाहर खिड़की को तोड़ के बाहर खड़े थे कारनिस के ऊपर खड़े थे फिर रेस्क्यू टीम ने देखा और निकाला नीचे उतारा हम लोग को दो घंटा कम से कम कुंतु? मैं मेरे हस्बैंड और एक छोटा वाला भतीजा था नहीं था बिल्कुल नहीं था खाली देखा हुआ था कि सिचुएशन ऐसा होता है टीवी देखे में, में। खुद के साथ बीतेगा बोल के नहीं था बोला था बाहर निकलने के लिए या खुद ये बोले थे यही बोले कि बाहर निकलते हैं तो सांस आएगा थोड़ा सा बाहर का सिचुएशन तब एकदम ठीक बाहर का सिचुएशन मतलब जैसे ही जैसे भतीजा फोन किया कि चाचा आप लोगों ने जल्दी आओ आग लग गया है करके तो मैं सोचा सीढ़ी से चला जाऊँगा करके तो खिड़की रूम का जब गेट मैंने खोला तो देखा कि पूरा लॉबी में धुआं धुआं भर गया तो मैंने पूरा इंस्टेंट गेट को बंद किया और मैं बोला खिड़की के पास जल्दी आओ मतलब ताकि ऑक्सीजन आ पाए नहीं तो ऑक्सीजन लेने में भी प्रॉब्लम हो रही थी उसके बाद मैं जब खिड़की को देखा तो ग्लास व्लास था तो मैंने ग्लास को इस पूरा हरबड़ी में ग्लास को तोड़ा मैंने और ग्लास को तोड़ के पहले मैं खिड़की से बाहर निकल के दोनों मिसेज को भतीजा को ला के मतलब तुम यहाँ खड़े रहो और उसको पकड़े रहो खिड़की को उसको होटल तो के अंदर जैसा हम देख सकते हैं फायर फाइटिंग सिस्टम बहुत सारा थे कोई काम कुछ कुछ काम नहीं हो रहा था सब बंद था नहीं लगा हुआ सब है बट काम कुछ नहीं कर रहा था तो कोई होटल का कोई आया था हेल्प करने के लिए नहीं, नहीं कोई नहीं, नहीं, नहीं।, नहीं। होटल का सिर्फ फायर ब्रिगेड वाली टीम थी हमारे पास बाहर से और जो भी पुलिस वगैरह जो कोई भी हेल्प नहीं था होटल की तरफ से कोई हेल्प तो आप तीनों एकदम कौन सा फ्लोर में तब फोर, का फोर्थ फ्लोर में थे हम लोग ऊपर से नीचे देख सकते हाँ नीचे देख रहे थे डर लग रहा था कोई दिखे हेल्प कर दे चिल्ला रहे थे यहां के लोकल पब्लिक ने भी हेल्प किया है बगल वाले फ्लोर से बिल्डिंग वाले भी थे उन्होंने हमको पानी वानी रस्सी में बांध के पानी वानी दिया उन्होंने मतलब यहाँ के जितने भी लोग थे यहाँ पे मेरे छोटे छोटे बच्चे थे वो चला गया था एक टू वहाँ पे बगल में फ्रूट्स वाले ने उसने मेरे बच्चा को दो घंटा संभाल के भी रखा यहाँ के पब्लिक वगैरह ने बहुत सपोर्ट किया आप दोनों और आपका অর্থাৎ বুঝতে পারছো যে এনারা দুজন এবং তার পাশাপাশি একজন ছোট বাচ্চাকে নিয়ে একেবারে ছোট যে কার্নিস রয়েছে সেই মধ্যে প্রায় দু ঘন্টা ধরে দাঁড়িয়েছিলেন পরবর্তীকালে দমকলের আধিকারিকরা আসেন এবং আসার পরবর্তীকালে কিন্তু ওনাদেরকে উদ্ধার করা হয় অর্থাৎ গতকালকের যে ঘটনা সেই ঘটনার পর একেবারে যে আতঙ্কের চাপ সেটা একেবারে এখনো পর্যন্ত সেই চোখে মুখে স্পষ্ট হয়ে রয়েছে একেবারে পার্থপ্রতিম তুমি আমাদের সঙ্গে থাকো যাদের সঙ্গে কথা বললো আমাদের প্রতিনিধি পার্থপ্রতিম ঘোষ এই দুজন তাদের ভয়ঙ্কর অভিজ্ঞতার কথা শেয়ার করেছেন কিভাবে কার্নিসের ওপরে দু ঘন্টা তারা আটকে ছিলেন কেউ তাদের সাহায্য করতে আসেনি বলে তারা দাবি করছেন শেষ পর্যন্ত দমকল আধিকারিকরা এসে তাদের উদ্ধার করেন